अस्सलाम वालेकुम नाजरीन दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी हसीनो जमील और शोख चंचल हसीना के बारे में बता रहे हैं जिसे उसके शौक ने पहले अनारकली और फिर हिना के नाम से दुनिया भर में मशहूर कर दिया आप यकीनन इस हसीना के बारे में जानना चाहते होंगे तो ठहरिए इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले ताकि आप इस वीडियो को और हमारी आने वाली हर नई वीडियो को बसानी देख सकें व्यूवर्स हम बात करें हैं पाकिस्तान की मायानाज अदाकारा जेबा बख्तियार की जेबा बख्तियार ने जिंदगी की उनसठ बहारें देख ली जेबा बख्तियार ने 5 नवंबर उन्नीस को सूबह बलोचिस्तान के शहर कोयटा में बैरिस्टर याब बख्तियार के घर आंख खोली उनके वालिद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी और सबक वजीर आजम शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के करीबी साथी थे वो पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में अटोर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान के मनसबर भी फाइज रहे उनकी वालदा सिल्विया वेलिंग केनेटो का ताल्लुक हंगरी से था जेबा बख्तियार की एक बहन और दो भाई है उनकी बहन सायरा ड्रेस डिजाइनर जबकि उनके भाई डॉक्टर करीम बख्तियार और डॉक्टर सलीम बख्तियार अमरीका में मुकम है पीटी वी कराची मरकज से नशर होने वाली माजी की मकबूल सीरियल कारवा में सुखा का मरकजी किरदार अदा करने वाली सीनियर फनकारा हुमा अकबर डॉक्टर करीम बख्तियार की अहलिया और जेबा की भावच है जेबा बख्तियार ने इब्तदाई तालीम सेंट जोसेफ गर्ल्स हाई स्कूल कोयटा और आला तालीम केनड कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी लाहौर से हासिल की उन्हें बचपन से ही अदाकारी का शौक था जेबा बख्तियार ने अपने फनी सफर का आगाज उन्नीस सौ अट्ठासी में पी टी वी कराची सेंटर से नशर होने वाले लॉन्ग प्ले अनारकली से किया इस ड्रामे के प्रोड्यूसर इकबाल अंसारी थे जबकि कास्ट में अदाकार महमूद अख्तर मजहर अली खालिद बिन शाहिन जीनत यासमी और लतीफ कपाडिया शामिल थे उन्नीस सौ इक्यानवे में जेबा बख्तियार ने बॉलीवुड शोमैन राज कपूर की होम प्रोडक्शन फिल्म हिना से फिल्मी दुनिया में कदम रखा वो इस फिल्म में बतौर हीरोइन जलवागर इस फिल्म के हीरो अदाकार ऋषि कपूर जबकि डायरेक्टर रणधीर कपूर थे फिल्म हिना बॉक्स ऑफिस आरोप सुपरहिट साबित हुई और इस फिल्म ने जेबा बख्तियार को आलमगीर शोहरत बख्शी और उनके पास भारतीय फिल्मों की लाइन लग गई जेबा बख्तियार की फिल्म हिना तक रसाई का सहरा मारूफ ड्रामा निगार हसीना मोइन के सर जाता है जिन्होंने इस फिल्म के मुकाल में लिखे थे भारतीय फिल्म हिना दरअसल पाकिस्तानी फिल्म लाखों में एक करी थी ज़ेबा बख्तियार ने उन्नीस में भारतीय फिल्म मोहब्बत अस्टेंट मैन उन्नीस सौ पिचानवे में फिल्म जय विक्रांता और उन्नीस में फिल्म मुकदमा में अपने फन का लोहा मनवाया उन्नीस में उन्होंने लॉलीवुड के मारूफ डायरेक्टर सैयद नूर की रोमांटिक क्लासिकल फिल्म सरगम में जवा परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया फिल्म के हीरो गुलुकार अदनान समी थे इस फिल्म में मारूफ भारतीय अदनान समी और हदीका के गाये हुए गीतों ने दुनिया छियानवे में, में जैबाब अख्तियारूफ डायरेक्टर और एक्टर जावेद शेख की फिल्म चीफ साहब में जलवागर हुई ये फिल्म भी सुपरहिट साबित हुई उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने अदाकारा और हिदायतकारा संगीता की फिल्म कैद में अदाकारी के जौहर दिखाए दो हजार एक में जेबा बख्तियार ने के बाद फिल्म मेकिंग में तबाह आजमाई की और उन्होंने बतौर प्रोड्यूसर और डायरेक्टर फिल्म बाबू बनाई उनका ये तजुर्बा नाकाम रहा और फिल्म बुरी तरह फ्लॉप हुई 2014 में वो दोबारा एक्टिंग की तरफ लौट आईं और इंटरनेशनल फिल्म जीरो टू वन में काम किया 2015 में वो फिल्म बिन रॉय में जलवागेर हुई जेबा बख्तियार मुख्तलिफ टीवी चैनल के ड्रामो में भी काम कर चुकी है उनकी मकबूल ड्रामा सीरियल में एहसास बिन रॉय थोड़ा सा आसमान जलते गुलाब खिलौना हजारों साल और शहरे दिल के दरवाजे काबिल है अपने फनी कैरियर के दौरान जेबा ने बॉलीवुड और लॉलीवुड के कई नामवर स्टार के साथ काम किया जेबा बख्तियार को लाता भारतीय और पाकिस्तानी फिल्मों और ड्रामा सीरियल में बेहतरीन किरदार निगारी पर लक्स स्टाइल अवार्ड और हम टी वी एवार्ड समेत कई एजाजा से भी नवाजा गया शोबिस की ब्यूटी क्वीन जेबा बख्तियार की अजदवाजी जिंदगी हमेशा नशेबराज का शिकार रही उनकी पहली शादी कोयटा से ताल्लुक रखने वाले सलमान बलियानी हुई जिनसे उनकी एक बेटी बॉबी है बॉबी को जेबा की बहन सायरा ने गोद लिया है जेबा अख्तियार की दूसरी शादी उन्नीस में भारत के लीजेंड कॉमेडियन अदाकार जगदीप के बेटे फिल्म स्टार जावेद जाफरी से हुई जो एक साल बाद खत्म हो गयी उनकी तीसरी शादी उन्नीस में मारूफ पाकिस्तानी सिंगर अदनान समी खान से हुई लेकिन उन्नीस में दोनों में तलाक हो गई अदनान समी और जेबा का एक बेटा आजान है आजान अपने वालिद अदनान समी के नक्शे कदम पर चलते हुए मौसीकी दुनिया में आला मुकाम हासिल करने के लिए सरगर्म है 2008 में ज़ेबा बख्तियार ने सोहेल खान लगारी से चौथी शादी की जो ताल कायम है जेबाब अख्तियार का फनी सफर भी ताहाल जारी वारी है